मूवीज में यूज होने वाला साउंड इफेक्ट कुछ इस तरह रिकॉर्ड किया जाता है। सबसे पहले है आप जो पटाखे फूटने की आवाज को सुनते हैं वो गाड़ी और बलून से कुछ इस तरह रिकॉर्ड करते हैं। नेक्स्ट है मूवीज में आप जो बादल गड़गड़ाने की आवाज को सुनते हैं वो कुछ इस तरह रिकॉर्ड किया जाता है। मूवीज में जेट प्लेन की आवाज को टायर और पेपर से कुछ ऐसे रिकॉर्ड करते हैं।